ले जी साबिर ने अब तीसरी वीडियो का क्लिप डाल दिए जी। ठीक है, इसने बाइक को दोबारा से मतलब फिट किया था, लेकिन अब दोबारा इसे खोल के और इसके देख रहे हैं लूजिंग के कहाँ से है और ये खला क्यों नहीं ख़त्म हो रहा। ये थोड़ी छोटी थोड़ी अब तो ज़्यादा ही सारा ही खला है। अब अच्छा खोलो। अच्छा ये ड्रम रबड़ तो होती हैं जी। मरियम नवाज आई थी यहाँ आपकी दुकान पे? आई थी, स्पेशल मिलने आई थी हमसे। अच्छा जी, जहाज इधर ऊपर से भी गुजर के गया? नहीं, इधर ही उतरवा लिया था हमने। इधर ही उतरवा लिया था? इधर ही उतरवा लिया था। अच्छा जी, ऐसे ही होना चाहिए वैसे। हाँ ले ड्रम रबड़ लेने के लिए जा रहा है जी बच्चा। ड्रम रबड़ लेके आता है तो वो डालते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं। कौन आया? हाँ जी बापू जी। हाँ मिल गया फॉल्ट? मिल गई? कितनी है? 4 बस 4 दिखा दे। है कि तेरे को अंकल कोयले तो जलाओ। कोले है ही नहीं लेने कोयले सोना हैं, कमाल है। हाँ बस ला। इस कितनी हम शुक्का है? 4 जनाब इस तरह क्या काम करवा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, अल्लाह का शुक्र की दुआएं। तो इस तरह काम होता है जी। बच्चा माशाल्लाह मेहनती है, ड्रामा बच्चे वाले भी बाहर गया। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है जनाब? क्या हाल है आपके? शुक्र है अल्लाह का, आप ठीक है जी? अल्हम्दुलिल्लाह। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको वीडियो में आप भी नजर आते हुए चलो दिखाई दे। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, आप ठीक है? आपके पापा ठीक है आपके? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है, दोनों भी ठीक है। और किधर जा रहे हो? मैं इधर जा चलो करो काम करो। ओके सही है, डन है फिर तो जनाब इसी तरह टाइम पास करने के लिए हम रोड पे आ जाते हैं ताकि दिल लगा रहे, वीडियो बनती रहे और लोगों के साथ इंडिविजुअली सलाम दुआ होती रहे। ये सामने अगर दिखाऊं मैं आपको, उधर सामने तो वो पेस्टिसाइड का दफ्तर भी है, मैं आपको दिखा नज़र आ ही रहा होगा। डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत एग्री एक्सटेंशन ऑफिस यहाँ पे सामने है, आपको नज़र आ रहा होगा। ज़राअत का दफ्तर है और ये इनकी यहाँ पे इस साइड पे इनकी दुकान है और माशाल्लाह बहुत से लोग आते हैं दफ्तर ही इनके पास। ठीक है, ये इन्होंने टूल किट अपनी बना के रखी हुई है, इस तरह सारा सामान इन्होंने इसी तरह रखा हुआ है जी। तो ये हमारा आज का व्लॉग है जिसमें हम लोगों को बता रहे हैं ये बाइकें का ही है।
ठीक है, होंडा की बाइक है। हाँ साबिर, लो जी, दिखाओ जी, दिखाओ व्यूअर्स को, दिखाओ ड्रम रबर्स किस तरह की होती है। वो थर्ड क्वालिटी की लग रही है ऐसी। चलेंगी, ठीक है, ऐसी होती है। ये ड्रम रबर्स है। और ये मुझे लगता है ये गाड़ियों के टायरों की बनती है, टायर की हाँ, ट्रकों के टायर की बनती है। लो जी, ट्रकों की टायर की ड्रम रबर। माठी ना डाल देना। बाबा जी अस्सलाम वालेकुम। बाबा जी वीडियो बन रही है, बाद में गालियाँ नहीं निकालनी। हाँ, और ठीक हो? अमन नहीं हुने मैं मोटरसाइकिल का काम करांदा पिया ते काम करा के बाबा जी मैं करदा मारांगा खल्ले मारांगा। मैं मसरूफ है ना आजकल। हाँ जी खैर है, वो आजकल मैं काम कर रहा हूँ ना दोस्त दे नाल। अस्सलाम वालेकुम। दोस्त दे नाल काम कर रहे हैं पेस्टिसाइड का। और ठीक हो तुसी? अमन अमान है, सब खैरियत है? आजकल कितने डेरा लाया है? अच्छा, वो रोड दे नाल। अच्छा, ते आज कित्थों आ रहे हो हुन? मंडी को आ रहे हैं। ये बाबा जी मेरे दोस्त हैं जी, मंडी से आ रहे हैं माशाल्लाह से, और ये शुगर मेला लगाए रखते हैं। चलो ठीक है बाबा जी, बाद में मिलने हैं, ठीक है? अच्छा। तो बाबा जी हमारे दोस्त भी हैं जी, और इनके साथ अच्छा टाइम पास हो जाता है मेरा। तो इस तरह निज़ाम चलता रहता है। ये काम करवा रहे हैं और बैटरी भी लो होगी है साबिर भाई। क्या करा जा रहा? अस्सलाम वालेकुम जी, ये यूरोप से इंग्लैंड की वीडियो बन रही है जी। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? ठीक है, सब खैरियत है? यूट्यूब चैनल बनाया है जी, उसके ऊपर वीडियोस डालते हैं लोगों की। लोगों से मिलते हैं, लोगों के हाल अहवाल लेते हैं। और आप ठीक है, सब खैरियत है? आप अपना तारुफ करवा दें ताकि लोग आपको जाने पहचाने, लोग आपके पास आए। इस टाइम हम वीडियो मोटरसाइकिल के काम की बना रहे हैं, साबिर की इस टाइम और अंकल अशरफ की एडवर्टाइजमेंट हो रही है, वो भी मुफ्त में। देख लो, मुफ्त में कोई काम होता है आजकल के दौर में? मुफ्त में तो कोई दुआ नहीं देता किसी को। और यहाँ खर्चा लगा फिर आते तो जी इस तरह, हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो इसी तरह बाइक का काम हो रहा है जी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ताला, और आपको फिर और लोगों से मिलवाते हैं। इसी तरह हमारे चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।